हेलो मिस रेशमा जी, कहाँ हैं आप? किसी ने आपको याद किया है जी, बार बार कॉल कर रहा है कोई आपको। रेशमा जी, अगर आपके पास 1-2 मिनट का समय हो तो प्लीज फोन उठा लीजिए ना। हेलो मिस रेशमा, क्या मेरी आवाज़ आपके कानों तक जा रही है? प्लीज फोन उठा लीजिए ना। रेशमा जी, योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिक अप द कॉल। किसी ने आपको बहुत दिन बाद कॉल किया है रेशमा जी, प्लीज फोन उठा लीजिए ना अपना।